हे गाइस, मेरा भाई नवीन, आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे पोको C75 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू सॉल्व साउंड प्रॉब्लम सॉल्यूशंस। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड इशू है, प्रॉब्लम्स हैं, जैसे कि आपको किसी भी चीज़ का साउंड शो नहीं कर रहा है, साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, तो आप कैसे यह प्रॉब्लम्स को ठीक करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स ओपन करने के बाद। एंड यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन में रिंगटोन्स एंड नोटिफिकेशन टोन सेट है या नहीं। एंड यहाँ से आप वॉल्यूम्स को एकदम फुल इंक्रीज कर दीजिएगा, मीडिया एंड रिंगटोन्स वॉल्यूम्स को। एंड वाइब्रेट फॉर कॉल्स के ऑप्शन को ऑन कर दीजिएगा। तो इससे होगा क्या कि आपको जब भी कोई भी कॉल्स वगैरह प्राप्त होगा तो आपके फ़ोन में रिंगटोन्स के साथ आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा। एंड स्टेप से आप जैसे सेटिंग्स करेंगे तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।